अब चाचा बहुत चौड़िया रहे हो, क्या बात? हाँ चौड़िया रहे, तुम्हारी आते का यहीं थी जा रही। अरे बेफालतू में चौड़िया रहे हो ना। अरे टोपा होगा एकदम, दिवाली है, सब हंसत है, गात है, नाचत है, कूदत है, तो ये तो उदास है। यह भट्टगवार। हाँ तो तुम बड़े ज्ञाता हो जैसे। हाँ है, हम ज्ञाता ही हैं। हमसे कायदे में बात किया करो, कनपटी बजा देबे। 1 घंटा से देख रहे हैं, सब आदमी खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, यो आदमी बिल्कुल जूता जैसा मुंह बनाए बैठा, उतनी देर से उठा चप्पल मुंह बजा दे। गधा क्या हुआ? हमको पटाखा नहीं छुड़ा मिल रहा है। भगवान, मतलब हम क्या बताएं यार। कल हमारे सामने ये एक के बाद एक 25 पैकेट थी को दनादन दगा डाली। यो बंदा कसम खा ली है कि जब तक ऐसी खोपड़ी दगी ना जाए पड़ाका तेने, तब तक पड़ाका छुड़ा ना छोड़िए। बेवकूफ। पड़ाका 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 पड़ाका, 24 घंटा 365 दिन पड़ाका। पड़ाका ये क्या होता? पड़ाका नहीं जानते हो का? नहीं, पटाखा होता। टोपा हो क्या यार, बिल्कुल एकदम है? क्या है? पटाखा ही तो होता है। हाँ ठीक, हम गलत बोलते हैं, तुम सही बोलते हो। सुनना हो तो सुनो, नहीं थोड़ा अरे गुस्सा कह रहे हो चाचा, बैठे रहने, बैठो तुम। बैठो। हम भी लगाते हैं पड़ाका, इस तरह थोड़ी पड़ाका लगाते हैं। एक दिन पड़ाका नहीं मिला तो मुंह लटकाए बैठे जूता जैसा। हमारे पहले जो है दिवाली होती रही तो हमारे घर में जो है 2 कमरा पूरे बमन ते भरे रहते रहे। बमन? हाँ बमन भी नहीं जानते हो? नहीं। बम ते भरा रहता है, बमोटे भरा रहता है। ठीक मास्टर जी, ठीक। टोपा आदमी मतलब ऐसे टोपा आदमी हमको मिल जाते हैं कभी कभी, कि मतलब ऐसी। अच्छा चाचा एक बात बताओ, क्या? टोपा क्या होता? टोपा जाड़े में लगाया जाता। जो आदमी दिमाग से पैदल, बुद्धि से गधा, अकल से बैल होता है, वो को हम कहते टोपा। ये है टोपा आदमी। और चाचा हैप्पी होली। एक ये टोपा बैठे, एक ये आ गए टोपा। भांग खा के आओ का बच्चा? नहीं आज तो नहीं खाई, कल खाया था। तुम रोज खाया करो, काहे तुम्हें खाए ना खाए कोनो असर नहीं, तुम टोपे पैदा भय रहो। क्या हुआ चाचा? अझोली दिवाली। अरे आज तो दिवाली। अरे भूल गए थे। हैप्पी दिवाली। अभी सी का पैर रख के जा रहे हैं, पैर जलते जलते बचा। भूल गए थे। मतलब जब भगवान बुद्धि बांट रहा था तो ये लोग सबसे पीछे खड़े थे। कौन सबसे पीछे खड़ा था चाचा? तुम। चलो सी को दिखाया जाए। यहाँ पे लगाओ। अरे वहाँ पे लगाओ चल के, तो वहाँ पे लोग बैठे हैं, डरे थोड़ा लोग। कौन टोपा की होने आ रही? क्या कर रहे हो? क्या होने आ रहा? सी को दिखा रहे। यहाँ कोई सी को नहीं लगेगा, बताए दे रहे। हटो यार, क्या है, तुम्हारी रोड है क्या? हाँ हमारी रोड है। फड़ो यहाँ सी को नहीं रखा जाए। खड़ो। कितने ट्विस्ट है। ये चलो यार, झोली बाबा हैं। फड़ो। कहे चाचा सीको डरा थो का? नहीं चाचा किसी से नहीं डरा था, चाचा केवल एक चीज से डरा था, वो चीज है चाची। ऐसा कुछ नहीं है यार, ये सब पुरानी बातें हैं। चाची अब हमसे दब के रहती हैं। कल अभी 2 घंटा मारे थे। हाँ तो 2 घंटा मारे तो 10 खाए भी तो होंगे। हाँ तो झगड़ा होएगा तो वो भी मारेंगे। अरे कुछ नहीं चाचा, हम सब जानी, ये जब तक चाची 2 मार पा रहा, चाची इनके 10 मार लेती। इनके गाल लाल कर देती। और तो चाची देती इनका खटिया में बांध, और फिर उसके बाद न कलची न बेलन, तो सब बराबर हो जाते इनके लिए। ऐसा कुछ नहीं, सब पुरानी बातें। झूठ कुछ नहीं, अभी अगर चाची आ जाए, इनका भागे रास्ता ना मिलिए। अभी बेवकूफी वाली बात करते हुए। अरे चाची 100 साल जी है। बेवकूफ बिल्कुल टोपा आदमी हो का यार? वो देखो चाची आ गई। अरे कहाँ? अरे कह देना कि हम यहाँ है नहीं, ठीक? चाची चाचा ढूंढ रही हो का? देखो यहाँ छुपे। अरे बिल्कुल टोपा आदमी क्या यार? अब मजा आएगी। तुम यहाँ समाधि बनाए बैठे हो? क्या मंगाया था तुमसे? क्या मंगाया था? क्या मंगाया था?
आ रही, बहुत मजा आ रही, बहुत मजा आ रही। चलो तुम चलो, तुम चलो, तुम चलो, चल चल रहा है। चल चल चल। तुमका पड़ाका चुड़ाए रहे ना, चूड़िए पड़ाका।